एक गांव में एक बिल्ली रोज सुबह मंदिर आती थी। कभी घंटी के पास बैठती, कभी भगवान की मूर्ति को देखती। लोग सोचते, क्या भक्ति करती है। एक दिन मंदिर के पुजारी ने देखा, वो किसी का इंतजार कर रही थी। दरअसल एक बुजुर्ग औरत रोज उसे दूध पिलाती थी। वो अब नहीं रही, लेकिन बिल्ली आज भी हर दिन उसी उम्मीद में वहां आती है। अगर आपने भी कभी किसी को मिस किया है तो ये वीडियो उनके लिए शेयर जरूर करना। ऐसी सच्ची और दिल से जुड़ी कहानियां रोज सुनने के लिए दिल से कहानी 84 को सब्सक्राइब करें।